फिर से बोलो। रात्रि काम पर जब सब आना, और रहे प्रकाश वहाँ तब जाना। अंधेरे में पैर न रखना, इस जीवन संग खिलवाड़ न करना। जीवन ये अनमोल रतन है, सेफ्टी इसका प्रथम जतन है। वाह, आगे बताइए। दोस्तों, विद्युत पैनल समीप जब जाना, प्लायर टेस्टर साथ ले जाना। नंगे तार कभी ना छूना, ये जीवन हो सकता है सूना। वाह। लोडिंग अनलोडिंग जब करना, ध्यान काम पर ही सब रखना। कहीं ध्यान काम से हट ना जाए, दुर्घटना कोई घट ना जाए। वाह वाह वाह, बढ़िया लिखते हैं आप, तो इस पर लिखिए।